We move on to our next talk show, the next session. I would like to invite on stage Dr. Ashwin Dalvi, Chairman Lalit Kala Academy Rajasthan and State Minister as well. Sir, request you to kindly come over. And to moderate this talk show, I would like to invite Ms. Simran Sharma, Miss Rajasthan 2017 and Global Supermodel India 2018. So this is going to be a very glamorous musical session, surely. Over to you, Simran. Hello. Very warm good evening to one and all present here today. We are overwhelmed to have you, sir. Thank you, and I'm overwhelmed to have you. I think the people are going to have much more interesting thing to watch on the stage now, rather listening to an artist. So since it's an event manager's day, and right now you have just witnessed such a motivational session, it's going to be a little different, I think. Definitely. So he is an established Sur Bahar player. So sir, we want to know, where are you born and brought up from? Okay. By caste, main ek Maharashtrian hoon. Magar mera janma Jaipur mein hi hua hai. To main Jaipur ka hi hoon, Rajasthan ka hi hoon. So, jaise ki aapko music bachpan se hi bahut pasand thi, so I just want to know, where have you inherited the love for the music, sir? Okay. I basically belong to a musical family. Mere pitaji desh ke prasiddh tabla vadak the. Aur to meri jo shuru ki sangeet ki shiksha hui, wo unhi se hui thi. Aur ghar mein sangeet ka mahol tha, to isliye. Bilkul, bilkul. So, jaise ki aap Sur Bahar player hain, so usme kaise aapne start kiya after getting the guidance from your father? Yes, initially I was a tabla player and later on moved on to a sitar instrument. Ab, my father realized that tabla is always an accompanying instrument. He never wanted me to be an accompanist. So unhone socha ki I should play something which can be played solo. Isliye fir then I started sitar. But then there was another instrument which is called surbahar, jo ki aur bhi zyada dheer, gambhir, spiritual sound karta tha. मुझे उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट आने लगा इसलिए मैंने वो बजाना शुरू किया। मुझे खुद को बहुत इंटरेस्ट है म्यूज़िक वगैरह में मैं भी बिल्कुल रहती हूँ। सो सर आपने जैसे अपने लाइफ में स्टार्ट किया म्यूज़िक वगैरह सो कोई ऐसा हुआ आपके साथ में कि कुछ कमी रह रही थी फिर भी आगे बढ़ने के लिए एनीथिंग इसमें हमेशा कमी रहती है और उस कमी को निकालते रहना सतत हमारा प्रयत्न रहता है। But you are asking me all these about my life। मगर मैं एक चूंकि ये इवेंट मैनेजर्स डे के ऊपर ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया है। As an event manager, मेरी जिंदगी में भी एक इवेंट मैनेजमेंट का एक छोटा सा चैप्टर जुड़ा हुआ है। मेरे ख्याल से वहाँ से मैं शेयर करता हूँ। That will justify ये इस कार्यक्रम को यहाँ पर होने के लिए। So that was when I was a professor at MS University of Baroda. तो MS University of Baroda का एक प्रोफेसर वापस में छुट्टियों में जयपुर आया था और मेरे को हमेशा से कुछ ना कुछ सीखने की अर्ज रहती थी, anything. तो उस समय पत्रिका में पाए करके एक चलता था, 10-15 दिन का कोर्स था. मैंने पढ़ा कि क्या करना चाहिए, मुझे क्या सीखना चाहिए। बट सीखना तो सीखना, एक प्रोफेसर जाके वहां पर क्लास में बच्चों के साथ बैठेगा तो क्या करना। तो मैंने टाइट टी शर्ट, टाइट जीन्स पहन के एकदम स्टूडेंट लुक लिया और इवेंट मैनेजर्स के क्लास में एडमिशन ले लिया। वहां पे बाकी 10th-12th के बच्चे भी थे, कुछ एक कॉलेज के स्टूडेंट्स भी थे, उनके साथ में जाके बैठ गया और वो मेरा पहला वास्ता था इवेंट मैनेजर्स के साथ में। और क्यों मैंने इवेंट मैनेजमेंट का विषय चुना,
मैं म्यूजिक का स्टूडेंट था और म्यूजिक कॉन्सर्ट्स ऑर्गेनाइज भी करता था, तो मेरा जो नजरिया था, जो दायरा था इवेंट मैनेजमेंट का, बहुत संकुचित था। और मुझे क्या सीखना था कि भाई अगर मैं इवेंट मैनेजमेंट एक म्यूजिक की कॉन्सर्ट ऑर्गेनाइज कर रहा हूँ तो मुझे क्या क्या चाहिए, क्या क्या चीजें होनी चाहिए बेसिकली, वो सब सीखना था। बट वहां जाके मुझे मालूम चला कि इवेंट मैनेजमेंट का दायरा कितना बड़ा है, कितना वास्ट है। और वो 15 दिन कुदरती अरशद भाई वहां पर थे और उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी इंटरेस्टिंग चीजें बताई। और उसमें एक सबसे इंटरेस्टिंग चीज जो मुझे लगी, उनका एक स्टेटमेंट लगा, मेरे ख्याल से आप लोगों के साथ में भी शेयर किया होगा, कि आप कहीं पर भी जाएंगे वहां आपको एक रामलाल जरूर मिलेगा। मेरे ख्याल से बहुत लोगों ने अरशद जी के मुंह से सुना होगा, जिन लोगों ने भी उनकी क्लासेस अटेंड करी है। और ये मेरे ख्याल से कुछ जिंदगी के फलसफे भी हैं। वो रामलाल एक जस्ट एक टर्मिनोलॉजी नहीं है, मगर बहुत कुछ सिखा देता है वो रामलाल। सो सर, मैं सबको बताना चाहती हूँ, उन्होंने काफ़ी सारे इवेंट्स करे हैं, म्यूजिकल इवेंट्स, काफ़ी रेप्यूटेड एंड प्रेस्टिजियस इवेंट्स में पार्टिसिपेट किया। सर सर कोई आप बता सकते हैं कौन से करे थे आपने? देखिए, इवेंट मैनेजमेंट जो ये पूरा अपनी ये फैमिली है, मेरे ख्याल से कॉरपोरेट इवेंट्स और वेडिंग इवेंट्स, ये करना निश्चित रूप से अपने आप में बड़े चैलेंजेस हैं। मगर किसी गवर्नमेंट बॉडी में इवेंट मैनेजमेंट करना, वो सबसे बड़ा चैलेंज है। मेरे ख्याल से सब लोग मेरे से सहमत होंगे, क्योंकि वहाँ पर हर चीज़ नोटशीट पे चलती है। तो प्राइवेट इवेंट्स या म्यूजिक कॉन्सर्ट्स वो सब तो किए हैं, मगर मैं उस चीज़ में अपने आप को बहुत सफल मानता हूँ कि मैंने एक गवर्नमेंट का एक सबसे बड़ा इवेंट मैनेजमेंट किया, जो सब नोट शीट पर लेकर हर एक चीज़ कायदे से करके धीरे धीरे मगर सफलतापूर्वक पूरा किया। मेरे ख्याल से आप लोग अपने आप को तभी सफल मानना जिस दिन आप किसी गवर्नमेंट इवेंट को बहुत अच्छे से मैनेज कर लो और आपका कोई पैसा नहीं कटे। सर, व्हाट टाइप ऑफ म्यूजिक डू यू प्ले एग्जैक्टली एंड व्हिच इज द मोस्ट अप्रिशिएटेड वन? See, as I told you, I was a sitar player earlier, and later on, since I play another instrument which is called surbahar, जो surbahar है वो पुराना ये ज़माने में एक वीणा हुआ करती थी, वो रुद्र वीणा के बेस पर वो surbahar बना। अब वो surbahar कैसे बना, वो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि पुराने ज़माने में जब ये राजघराने हुआ करते थे और जब अंग्रेजों का शासन आ गया, तो जो कोर्ट म्यूजिशियंस थे, कैन आई जस्ट तो जो कोर्ट म्यूजिशियंस हुआ करते थे, उनको थोड़ी सी अपने जॉब से इनसिक्योरिटी फील होने लगी, क्योंकि जो जो भी राजे रजवाड़े थे वो पॉलिटिक्स में लग गए, तो जो संगीत का जो आश्रय उनको मिलना चाहिए था वो नहीं मिल रहा था। तो उन्होंने अपनी कला अपने शिष्यों को देना बंद कर दी और वो कला अपने बच्चों को दिया करते थे। बच्चों को इसलिए दिया करते थे कि उनकी परंपरा उनके फैमिली में रहे, अगर कोई शिष्य उनके बच्चे से ज्यादा टैलेंटेड हुआ तो उनके बच्चों का क्या होगा। ये सोच से एक अल्टरनेट इंस्ट्रूमेंट निकाला और उस अल्टरनेट इंस्ट्रूमेंट का नाम दिया सुरबहार। तो किसी इंस्ट्रूमेंट का जनक ऐसे पॉलिटिकल सीन्स भी हो सकते हैं, इसलिए ये सुरभार बड़ा इंटरेस्टिंग है। और चूंकि वो रुद्र वीणा के बाद में बना और रुद्र वीणा का धीर गांभीर्य उसके अंदर था, तो इसलिए उसका मेडिटेटिव साउंड मुझे बहुत अपील करता था। सो माय अप्रोच टू म्यूजिक इज काइंड ऑफ मेडिटेटिव। और चूंकि संगीत में भी दो तरह के संगीत होते हैं, एक इंटरटेनमेंट और एक मार्गी, मार्गी यानी कि जो परमात्मा के पास में पहुंचाता है वो मार्गी संगीत कहलाता है। So, मुझे वो संगीत ज्यादा पसंद था जो मुझे मार्ग पर ले जाए, एंड दैट इज व्हाई आई चोज सुरभार एज माय इंस्ट्रूमेंट। बहुत बहुत अच्छा सर, आपके गुरु के बारे में आप बताइए, जिनसे जिनसे आपने सीखा है अपने अभी तक लाइफ में। राइट, आई एम सो फॉर्चुनेट, मेरे पिताजी तो मेरे प्रथम गुरु रहे जिन्होंने मुझे संगीत की शिक्षा दी और आगे मुझे बढ़ाया। बट देयर वॉज अ पॉइंट, सिंस बोथ ऑफ आवर इंस्ट्रूमेंट्स वर डिफरेंट, ही यूज्ड टू प्ले तबला और मैं सितार बजाता था, तो देन ही वॉज इन सर्च ऑफ अ गुरु फॉर मी। तो अब वो ढूंढ रहे हैं कि क्या इसको किससे, क्योंकि मेरा जो बैकग्राउंड था वो अकेडमिक्स था,
अधिकतर संगीत में क्या होता है कि या तो आप संगीतकार बन जाते हैं और या फिर आप लेक्चरर यूनिवर्सिटी के अंदर एकेडमिशियन बन जाते हैं. इट्स वेरी रेयर टू फाइंड द कॉम्बिनेशन ऑफ एकेडमिशियन एंड अ म्यूजिशियन. आई एम सो फॉर्चुनेट टू हैव बोथ द एजुकेशंस. तो एकेडमिक बैकग्राउंड होने के साथ में परफॉर्मर था और उनको मेरे लिए ऐसे गुरु की तलाश थी जो भी इन दोनों का कॉम्बिनेशन हो. मगर मैं इतना फॉर्चुनेट हूं कि मेरे गुरुजी के पास में तीन चीजों का कॉम्बिनेशन है. एक तो वो परफॉर्मर म्यूजिशियन, दूसरे वो एकेडमिशियन और तीसरे वो बिजनेस टाइकून. उनकी फ्रेट, हिंदुस्तान की सबसे बड़ी फ्रेट कंपनी के वो मालिक है और ऐसी 8 अलग अलग कंपनीज के मालिक है. तो हमारा तालीम का सिलसिला कैसे होता था कि रात को 9 बजे जब वो अपने बिजनेस से वो करते थे, वो डिनर करते थे 8 बजे. वेरी सिस्टमैटिक ऑर्गेनाइज्ड मैन पंडित अरविंद पारिक. ही हैज रिसेंटली रिसीव्ड पद्म भूषण लास्ट मंथ, अभी आपको ध्यान होगा. तो हमारा तालीम का सिलसिला ऐसे चलता था कि रात को डिनर करने के बाद में वो बैठते थे तालीम करने के लिए. 9 बजे हम तालीम करना शुरू करते थे और रात के 1 बजे तक हम लोग तालीम करते थे. ये सिलसिला सालों तक चलता रहा. आप सोचिए कि उस एनर्जेटिक व्यक्ति, वो मेरे गुरु की क्या एनर्जी होगी कि दिन भर वो अपना बिजनेस कर रहे हैं, रात को डिनर कर रहे हैं, उसके बाद में स्टूडेंट्स को तालीम कर रहे हैं. तो आई एम सो फॉर्चुनेट टू हैव हिम एज माय गुरु. सर, जैसे कि आपने कहा कि आपने इवेंट्स भी करे हैं म्यूजिकल एंड साथ में आपने यूनिवर्सिटीज में भी शायद वो करा है. सर, कौन सी यूनिवर्सिटीज थे वो? मैं सबसे पहले मीरा गर्ल्स कॉलेज में लेक्चरर था, उसके बाद में वनस्थली यूनिवर्सिटी है वहाँ पर था, फिर MS यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा वहाँ पर था. उसके बाद में एक प्रोजेक्ट पर मैंने काम किया, प्लान किया, टू MS यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा से रिज़ाइन किया. रिज़ाइन करने के बाद में अभी मैं उस रिसर्च सेंटर को देखता हूँ जहाँ पर देश विदेश से रिसर्चर्स आते हैं और मेरे से मार्गदर्शन लेते हैं और आगे जाते हैं. कोइंसिडेंटली चूंकि आर्ट फील्ड से हूँ इसलिए ललित कला अकेडमी का चेयरमैन बनने का मौका मिला एंड अ स्टेप अहेड स्टेट मिनिस्टर का दर्जा मिला. सो मैं आप सबको बताना चाहती हूँ, ही इज अ ए ग्रेडेड आर्टिस्ट इन DDNAIR. सर, बहुत बहुत अच्छा लगा मुझे आपसे बात करके. सर, वी जस्ट वॉन्ट टू हियर समथिंग वेरी मोटिवेशनल फ्रॉम यू. कुछ कोई मैसेज जो आप सबको देना चाहते हैं? मोटिवेशनल, आई डोंट नो इफ इट इज इट कैन बी मोटिवेशनल और नॉट, बट इवेंट मैनेजर्स की कुछ एक बातें मुझे ऐसा लगता है कि मैं आपके साथ में शेयर करूँ. अगर इवेंट मैनेजर बनना है तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि आज की तारीख में, 10-15 साल पहले की बात नहीं कर रहा मैं, आज की तारीख में इवेंट मैनेजमेंट इज अ ट्रेंड सेटर. और अगर आप ट्रेंड सेटर हैं तो यू हैव अ वेरी बिग सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. आप जो ट्रेंड सेट करेंगे वो पूरे सोसाइटी में जाने वाला है, वो सब लोग फॉलो करने वाले हैं उसको. दूसरी चीज इनोवेशन, एब्सोल्युटली क्रिएटिव, यू हैव टू बी वेरी क्रिएटिव. तीसरी चीज जो मैं मानता हूं जो इवेंट मैनेजमेंट ने दी है और वो ये है कि सबसे ज्यादा रोजगार इवेंट मैनेजमेंट ने दिए हैं. और मैं चूंकि आर्ट फील्ड से हूं तो आर्ट फील्ड का मैं बताऊं आपको, जितना रोजगार इवेंट मैनेजमेंट ने आर्टिस्ट को दिया है उतना किसी ने नहीं दिया. बिल्कुल सही. किसी भी इवेंट मैनेजमेंट में विजुअल आर्टिस्ट हो, चाहे म्यूजिशियन हो, चाहे थिएटर हो, आज हर इवेंट का पार्ट है ये तीनों चीजें. तो इसलिए सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनी जाती है. और इवेंट मैनेजर्स को डेफिनेटली सोशली सोचना पड़ेगा. राहुल भाई मे नॉट एग्री टू मी, बट फिर भी आज हम बात कर रहे थे, अर्शद भाई वहां पर थे, कि सोशली कैसे उसको लिंक कर सकते हैं. तो बहुत अच्छा उदाहरण अर्शद भाई ने दिया एंड दैट ही सेड कि लेट्स थिंक ऑफ द फूड. आप कोई भी इवेंट मैनेज करते हैं उसके बाद में आपका खाना है, उसको आप कैसे मैनेज करेंगे? बहुत सारा खाना शायद बेकार हो जाता होगा, बर्बाद हो जाता होगा, उसके लिए कुछ किया जा सकता है क्या? और ऐसे ही 50 चीजें होंगी मेरे ख्याल से. कुछ सोशली अगर इवेंट मैनेजर्स इस पर ध्यान दे सकें, कुछ सोच सकें, आई थिंक थिंग्स आर गोइंग टू कम आउट.
बिल्कुल सही. जैसे कि राहुल सर ने बोला हमें हमेशा आउट ऑफ द बॉक्स सोचना चाहिए, सो मैं भी आउट ऑफ द बॉक्स क्वेश्चन पूछ रही हूँ आपको. सर जैसे कि आप सुरभार प्लेयर है, सो आपने बचपन से कभी गाना भी गाया क्या? Like only instrument or you love to sing as well? देखिए, I must be very diplomatic in that. मैं अभी हाँ बोल दूंगा तो आप बोलोगे कि गाना सुना दो, तो इसलिए हाँ ये है कि जो भी हमको तालीम मिलती है वो चूंकि vocalized form होती है, but it is not vocal. So I never practiced any vocals, but it was all instrumental. So I'm not going to sing anything. Okay, thank you so much, sir, for being here. Pleasure to be invited here. Arshad Bhai ka bahut bahut dhanyawad, unhone mujhe yahan par bulaya baatcheet karne ke liye. Though I am not a hardcore event manager or belong to the management team, but since he was he is known to be management guru na, abhi to wo itni badi hasti hai aur sab log unka bahut aadar karte hain. Main hriday se unka bahut aadar karta hu aur chuki वो मेरी क्लास में मेरे टीचर रहे हैं, तो डेफिनेटली मेरे मन में उनके प्रति श्रद्धा होना बहुत स्वाभाविक है. थैंक यू सो मच अगेन फॉर इनवाइटिंग. किसी को कुछ क्वेश्चन पूछना है तो दे कैन आस्क. आई थिंक वी ऑल आर वेरी हंग्री, सो देयर इज अभी कुछ सर, एक बात मैं करना चाहता हूं. really, okay. आप इंस्ट्रूमेंट के बारे में जानते हैं, अगर कोई सुर आपके सामने कुछ गाना चाहे तो आप उसको जज कर सकते हैं सर, अच्छा है बुरा? आप एक बार गा के बताइए, मैं कोशिश करता हूं. नहीं सर, मुझे आप लोगों को पता नहीं, यहाँ पर एक बहुत छुपी रुस्तम है जो कि मिस राजस्थान बन चुकी है, सिमरन शर्मा. मुझे इसको सुनने का मौका मिला, हम लोग डंपिंग यार्ड किशनगढ़ गए थे एक ही साथ एक ही गाड़ी में, रास्ते में इसने इतने सुंदर इतने बढ़िया गीत सुनाए, तो मैं चाहता हूँ कि एक बार ये गाए और आप इसको जज करें. थैंक यू वेरी मच. सिमरन तुझे गाना पड़ेगा, मुझे बताए एक लाइन तुझे गानी ही पड़ेगी. और आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज तालियों से स्वागत करेंगे इस नन्ही मुन्नी बच्चे का. बहुत बेचैन है, बहुत बेचैन है दिल तुम जहां भी हो, चले आओ सितारों पाओ. एक बार जोरदार तालियां हो सिमरन के लिए और दलबी बॉस के लिए, दोनों के लिए. थैंक यू. थिंक डू आई नीड टू जज सर? दो घंटे का सफर हमारा कैसे निकला हमको पता नहीं, किशनगढ़ तक का. ये प्यारी बच्ची ने इतना शानदार गाने गाए हमारे साथ. डेफिनेटली एंड यू शुड कंटिन्यू, आई मीन थैंक यू प्रोफेशनली. थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर हियरिंग मी एंड सो थैंक यू.